मेरे को ट्रेपेजियस एरिया में और नेक इश्यू रहता है और टाइटनेस रहती है, और बैक में भी सिटिंग आवर्स ज्यादा रहता है, उसके वजह से बैक में भी थोड़ा पेन रहता है। तो ये वाली जो साइड है थोड़ी सी ऊपर है, ये अंदर की तरफ है। अंदर दबाओ। ओके, थैंक यू।